से बाहर निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही। हो मने हफ्ते ते छेड़ी को ने ताली कहा की शहर तेरे छोड़ जाया खेत जावे ना, शहर तेरे छोड़ जाया खेत जावे ना। गली गली चौक चौक पुलिस का पहरा, मने फालतू के लेने ये रिस्क आवे ना, फालतू के लेने ये रिस्क आवे ना। वो दिखता ना बंदा कोई घर क्या ते न्यारा साला बन गया यो कारण कोरोना कहर का, बन गया यो कारण कोरोना कहर का। आज रात 12 बजे से